Audio Jungle. को लेटेस्ट और अपडेट वीडियो के साथ देख रहे हैं आप। देश भर में बढ़ते हुए वायु प्रदूषण और हवा की खराबी को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने गत वर्ष दीपावली पर पटाखों को लेकर बैन लगा दिया था। उसको लेकर ही देश भर में तमाम हिंदू संगठनों ने विरोध भी किया था और उसी के साथ एक याचिका दायर की गई, जिसमें दीपावली 2018 से पहले सुप्रीम कोर्ट ने पटाखे जलाने को लेकर के एक अहम फैसला सुनाया है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकल करके आ रही सुप्रीम कोर्ट की तरफ से देश भर में बढ़ते वायु प्रदूषण को लेकर के एक याचिका की सुनवाई करते हुए मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया है और इस फैसले में ये निर्णय किया गया है कि पटाखों के पूर्ण प्रतिबंध को जो करने की मांग की गई थी उसको ठुकरा दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने साफ इनकार कर दिया है कि पटाखों को पूर्ण रूप से बैन नहीं किया जाएगा, लेकिन साथ ही इसके लिए अजीबोगरीब नियम भी लागू कर दिए हैं। क्या वो नियम है, जल्दी से आपको इस वीडियो में बताएंगे, पूरा वीडियो आप देखते रहिएगा। आपको बता देते हैं कि मंगलवार को सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है कि पटाखों के फायर क्रैकर्स जो भी हैं, जो केवल लाइसेंस के माध्यम से पटाखे बेचते हैं, उन्हें ही इसकी मंजूरी दी जाएगी। साथ ही ऑनलाइन किसी भी प्रकार के पटाखे खरीदारी पर रोक लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया है कि ऑनलाइन कोई भी पटाखों की बिक्री नहीं की जाएगी। उनके अलावा कोर्ट ने केवल उन पटाखों पर प्रतिबंध लगा दिया है जिसमें बेरियम नामक नमक का उपयोग किया जाता था या बहुत ज़्यादा आवाज़ जिनकी वजह से होती थी और वॉइस पोल्यूशन जिसकी वजह से होता था। साथ ही दीपावली और अन्य धार्मिक त्योहारों पर केवल रात को 8 बजे से लेकर के रात को 10 बजे के बीच ही आप पटाखे जला सकते हैं और पटाखे फोड़ सकते हैं। इसके अलावा क्रिसमस ईव और नए साल पर आप रात को 11:45 से 12:45 के बीच में पटाखे जला सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने समय के बाउंडेशन को तोड़ा तो आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। आपके लिए इससे जुड़ी और बहुत सारी रोचक जानकारी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और देखते रहिए खबर आप तक। धन्यवाद।